नमस्कार, मैं हूँ पीके बैद। स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। मैं आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास करता हूँ कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अपने-अपने काम में व्यस्त होंगे। क्या आप लंबे समय से सर्दी, खाँसी और कफ की समस्या से परेशान हैं? क्या तमाम तरह के सिरप, एंटीबायोटिक्स और दवाइयाँ लेने के बाद भी समस्या आपका पीछा नहीं छोड़ रही है, तो आप घी में भुने गए लौंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह आयुर्वेदिक रेमेडी बच्चों से लेकर बुजुर्ग एवं युवाओं में खांसी, सर्दी, कफ आदि जैसे संक्रमणों को ठीक करने में फायदा करती है। आयुर्वेद की सुश्रुत संहिता में वर्णित सर्दी, खांसी और जिद्दी कफ के सरल उपचार के तौर पर घी में भुनी गई लौंग एक बेहद खास आयुर्वेदिक नुस्खा बताया गया है। तो चलिए जानते हैं कि ये नुस्खा किस तरह काम करता है और आपको कैसे प्रयोग करना है। घी में रोस्टेड लौंग में एंटीबैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लामेटरी और सूदिंग प्रॉपर्टीज मौजूद होती है, जो कफ के लक्षण खासकर जिद्दी कफ के जमाव को कम करने में मदद करती है। घी और लौंग का मिश्रण एक शक्तिशाली मिश्रण बनता है, जो गले को शांत करता है, सूजन को कम करने और खांसी के से राहत पाने में आपकी मदद करता है। लौंग में मौजूद एंटी माइक्रोबल प्रॉपर्टी घी के साथ मिश्रित होकर संक्रमण का कारण बनने वाले हानिकारक बैक्टीरिया के ग्रोथ को कम कर देती है। इसके अलावा यह कॉम्बिनेशन एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होते हैं, जो इम्यूनिटी को बढ़ावा देने में मदद करते हैं और संक्रमण फैलाने वाले बैक्टीरिया को आसानी से प्रभावित कर पाते हैं। अब जानना जरूरी है कि कैसे करना है इस्तेमाल। हाउ टू यूज। तवा गर्म करें, उस पर थोड़ा सा घी डालें, फिर लौंग डालकर इन्हें अच्छी तरह रोस्ट करें। अब एक समय में लौंग को मुंह में कुछ देर रखने के बाद चबाकर खाएं। बच्चों के लिए यह डोज 6 से अधिक उम्र के बच्चों को एक दिन में 1 या 2 लौंग की कलियां से अधिक नहीं देना चाहिए। युवा एवं वृद्ध के लिए डोज एक दिन में 2 से 3 लौंग की कलियों का सेवन करा सकते हैं। कुछ अन्य तरीके हम आपको बता रहे हैं जिससे भी आप इस्तेमाल करके आप इसको बेहतरीन फ़ायदा ले सकते हैं। लौंग और घी की चाय। लौंग और घी की चाय बनाने के लिए 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच घी और 2 लौंग की कलियों को कूटकर डालें। अब पानी में उबाल आने दें, फिर इसे छान कर पिएं। आप चाहें तो इसमें शहद जैसी कोई भी पसंदीदा प्राकृतिक स्वीटनर ऐड कर सकते हैं। खांसी के लक्षणों से राहत पाने के लिए इस चाय को दिन में 2 से 3 बार अवश्य पिएं। दूसरा तरह से उपयोग करने का और तरीका और जान लीजिए। आप घी और लौंग का उपयोग करके सूदिंग चेस्ट और रब तैयार कर सकते हैं। 1 चम्मच घी में लौंग एसेंशियल ऑयल या कुटे हुए लौंग का पाउडर ऐड कर इस मिश्रण को अपनी छाती और गले पर आराम से मालिश करें। घी की गर्माहट और लौंग की खुशबू खांसी और कंजक्शन से राहत देने में आपकी काफ़ी मदद करती है। अपनी दिनचर्या में लौंग के साथ घी को शामिल करने का एक और तरीका है। इसे आप नियमित व्यंजनों में इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने सूप ड्रिंक्स में 1 चम्मच घी, 1 चुटकी पिसी लौंग डालें। न केवल खाने का स्वाद एवं सुगंध बढ़ाएगी, बल्कि खांसी के लक्षणों में आपको काफ़ी मदद करेगी। इस कॉम्बिनेशन का उपयोग अक्सर खांसी और जुखाम के लिए एक उचित घरेलू उपचार के रूप में किया जा सकता है, क्योंकि यह गले की जलन को शांत कर और कफ को ढीला करने की क्षमता रखता है। यदि आपको सर्दी, खांसी, जुखाम जैसी रेस्पिरेटरी संबंधी समस्याएं लंबे समय से परेशान कर रही हैं,
तो इस मिश्रण को आप ज़रूर ट्राई करें। इस तरह के ही वीडियोज़ को प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।